देखो ऊपर इन द स्काई, एक स्कूल करेगी फ्लाई। जल्दी जल्दी सारे चलो फ्लाइंग फेरी स्कूल। ले लो वॉच, पहनो विंग, सीखे सारे मैजिक थिंग। जल्दी जल्दी सारे चलो फ्लाइंग फेरी स्कूल। कैसे होंगे ग्रो और कैसे होंगे श्रिंक, प्रॉब्लम कैसे सॉल्व करें, सिंगल ट्विंकल टिंग। ये स्कूल है जैसे मैजिक, मैजिक तो है कूल। चलो चले शुरू करें फ्लाइंग फेरी स्कूल। इसकी वजह से बहुत देर होने वाली है। वेल हेलो, फ्लाइंग फेरी स्कूल में आपका स्वागत है। अब सब बिल्कुल वक्त पर हो। क्लीन अप टाइम के लिए वक्त है सभी चीजों को अपनी जगहों पर रखने का फेरीज। ब्लॉक, सफाई का टाइम है, हमें सामान वापस रखना है। कोई बड़ी बात नहीं है, मैं ये सब मैजिकल कालीन के नीचे छुपाऊंगा। क्या इन्हें ठीक से रखना आसान नहीं होगा? ऐसा मजाक मत करो। ओह, मुझे प्रॉब्लम समझ में आ गई। देखो, ये लॉक है। कोई बात नहीं, निबलेट। ब्लॉक, नहीं, उस कालीन को मत खोलो। ओह माय, कर मैजिकल कालीन का ताला दिया खोल, फेरी डस्ट बनीज की परेशानी ले रही मोल। फेरी डस्ट बनीज? फेरी डस्ट बनीज कौन है? वो है फेरी डस्ट बनीज। ओह डियर, मुझे फेरी डस्ट बनीज से एलर्जी होती है। एलर्जी? हाँ, मुझे उनसे छींकें आती हैं और अगर मैं छींकूं तो तुम्हें पता नहीं क्या हो सकता है। बाल बाल बच गए। मिसेस स्पार्कल नोज, आपकी नाक क्यों चमक रही है? इसका मतलब मुझे छींक आने वाली है। ओह, इससे गड़बड़ हो जाएगी, मुझे पता है। छोड़ो भी, सिर्फ एक छींक ही तो है। एक मामूली चीज में क्या गड़बड़ हो सकती है? ओह नो, मैं एक मेंढक हूँ। ब्लॉक भी मेंढक है। कार्निगन, तुम भी मेंढक हो? मुझे नहीं पता। मैं मेंढक? हाँ, मैं हूँ। ठीक है, शांत हो जाओ, शांत हो जाओ। मैं अभी अभी एक कीड़ा निकल गया। ओह, मिसेस स्पार्कल नोज, हम पहले जैसे कैसे बने? इस तरह तो हम कभी नहीं ढूंढ पाएंगे। चलो सोचते हैं, हम क्या करते हैं जब कोई छींकता है? मैं ज्यादातर कहता हूँ ब्लेस यू। ओह, लो, मेरी बड़ी ऑरेंज मागला कहती है gesundheit। ये मेंढक पक-पक कर रहा है। ओह, वो पेक है। वो कह रहे हैं हमें एक मैजिक छींकने का शब्द चाहिए। ओह, बढ़िया आइडिया। ये कैसा रहेगा? अब्राकागूगर। या फिर होकस म्यूकस। या फिर गजिंगन स्टिफल। ओह, हम मेंढक नहीं रहे। उनकी नाक एक बार फिर से चमकने लगी। पर सिर्फ एक बार नहीं, वो चमक रही है 2 बार। इसका क्या मतलब? 2 छींके। पेक, क्या ये तुम हो? मैं नहीं हूँ पैक, तुम हो पैक। नहीं, मैं एबी हूँ। वो पेक है। नहीं, गॉन अगेन। ओह, पेक सही है। हम चिकन बन गए। तो चलो जल्दी से मैजिक छींकने वाला शब्द कहते हैं ताकि हम चिकन न बने रहे। नहीं, चिंता मत करो पेक, तुम फिर भी चिकन ही रहोगे। चलो मैजिक चीक शब्द कहते हैं। Gesundheit Schnitzel। अब हम चिकन नहीं रहे। अरे! ओह ये? तो तुमने अभी अंडा क्यों दिया? ओह नो,
कुछ नहीं हुआ। हमने मैजिक स्नीज वर्ड बोला जब मिसेस स्पार्कल नोज चीखी। फिर भी हम चिकन ही हैं। शायद इसलिए क्योंकि मिसेस स्पार्कल ने 2 बार चीखी और उनकी नाक 2 बार चमकी। तो शायद हमें वो वर्ड 2 बार बोलना चाहिए। बढ़िया आइडिया, चलो ट्राई करते हैं। Gesundheitsschnüffel, Gesundheitsschnüffel। बात बन गई। क्या बात है फेरीज? विंग वैक। ओह, मिसेस स्पार्कल नोज का नाक फिर से चमक रहा है। काउंट करते हैं कितनी बार वो चमक रही है। 1 2 3। वो छींकने वाली है 3 बार। क्या कोई फोटो निकाल रहा है? नहीं, हम चीज बन गए। और निबलेट हमें उसका दोपहर का स्नैक बनाना चाहता है। ओह, जल्दी बोलो Gesundheitsschnüffel 3 बार। हमें इन डस्ट बॉल्स को हटाना होगा इससे पहले कि वो और नुकसान पहुंचाएं। पर कैसे? हमें मदद चाहिए। स्पॉट से पूछते हैं। स्पॉट, ओ स्पॉट। स्पॉट, हम फेरी डस्ट बनीज को कैसे भगाएं? Fetch, Spot, fetch। अब रोबोट कहाँ है? ओ देखो, वो बेड के नीचे है, वो बेंच के नीचे है, वो ऊंट के नीचे है, वो नीचे है छतरी के, वो डॉगी के नीचे है। नीचे शब्द का क्या कनेक्शन है डस्ट बनीज के साथ? चलो ट्विंकल थिंक करें। Twinkle think, twinkle think, twinkle think। मिल गया। क्या? फेरी डस्ट बनीज मैजिकल कालीन के नीचे से आए हैं, तो हमें उन्हें बस वहीं वापस भेजना है। ये बिल्कुल सही है। चलो। डस्ट बनीज नीचे। बनीज कालीन के ऊपर है। हमें कुछ और ट्राई करना होगा। ओहो नेब्स, मैं अभी खाने के बारे में सोच भी नहीं सकता। एक मिनट रुको, शायद निबलेट कह रहा है कि खाने का इस्तेमाल करके हम डस्ट बनीज को कालीन के नीचे पहुंचा सकते हैं। वो एक स्मार्ट जर्बलकॉन। पर ये फेरी डस्ट बनीज आखिर परियों की दुनिया में खाते क्या हैं? मुझे नहीं पता। आम बनीज क्या खाते हैं? कैरेट्स। अगर आम बनीज कैरेट्स खाते होंगे तो फेरी डस्ट बनीज खाते होंगे फेरी डस्ट कैरेट्स। काम कर रहा है। इधर डस्ट बनीज, कैरेट्स यहाँ नीचे है। बनीज अब कालीन के नीचे है। थैंक यू फेरीज, तुमने कर दिया। अब समय है मौज करने का। नहीं ब्लॉक, समय है सफाई करने का।